الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة صدق الله تعالى مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر هزار بار بشویم دهن ز مشک و گلاب هنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی است. حمد و صلات کے بعد اللہ تعالیٰ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ رب تعالیٰ نے ہمیں اپنے گھر میں حاضری کی, پھر سے سعادت بخشی. درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, آپ کی آل, آپ کے اصحاب, آپ کے ازواج, آپ کے اہل بیت, آپ کے صحابہ, تابعین, تبع تابعین, پر اللہ کی رحمت عنایت ہو, تمام اولیاء, علماء, ائمہ اور مومنین و مومنات, مسلمین و مسلمات پر بھی اللہ تعالیٰ کی بے پناہ رحمتیں و عنایتیں ہوں. بالخصوص ہم جتنے حاضر ہیں, جن کے جو رشتہ دار اور بالخصوص اگر والدین دنیا سے چلے گئے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے, اور جن کے والدین حیات ہیں, اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ان کی اولاد پر قادر قائم فرمائے. آج 3 نومبر 2023 18 ربیع الثانی 1445 سے ہجری, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود پڑھو کہ تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جہاں بھی ہوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھنے کی عادت ڈالیں, انشاءاللہ اس کی بے پناہ برکتیں نصیب ہوں گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مسلمانوں کا ماضی یعنی پچھلا دور ایسا شاندار گزرا ہے کہ جس میں ایسے ایسے کارنامے مسلمان اکابرین نے سر انجام دیے کہ جنہیں ہم فخر سے بیان کر سکتے ہیں, لیکن ہمارا حال, موجودہ حال ایسا بے حال ہے کہ ہمیں اپنوں کے آگے بھی یہ حالتیں بیان کرتے ہوئے خود سے شرم آئے. اسی لیے اکابرین نے اپنے نوجوانوں کو یہ سکھایا کہ اپنا ماضی یاد رکھو اور بزرگوں کے نقش قدم پر چلو, نئی تہذیب کی چال سے دور رہو. اور پھر سال بھر کے ایام ہمارے مسلم اکابرین کی یاد سے اور ان کے کارناموں سے بڑے سنہرے الفاظ سے لکھے گئے ہیں, جن کے تذکرے کرنے اور سننے سے ہمارا ایمان تک تازہ ہو جاتا ہے, اور ہمیں ان اکابرین کے ان ایام کے ذکر سے اپنی موجودہ خامیاں دور کرنے کا موقع ملتا ہے. آج 18 ربیع الثانی جو تاریخ ہے, دراصل دہلی کے بہت بڑے ولی سلطان المشائخ محبوب الہی خواجہ سید نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, جن کا آج یوم عرس ہے, اور دہلی میں ہندوستان میں ان کا 720واں یوم عرس منایا جا رہا ہے. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ خواجہ فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مرید بھی ہیں, ان کے محبوب بھی ہیں, ان کے خلیفہ بھی ہیں. آپ کی کچھ سیرت سن کر آج ہم اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کرتے ہیں. فی زمانہ سوشل میڈیا, موبائل, اسے لوگوں نے دوسروں کی توہین, ان کی تذلیل, ان کو تانا تشنی, ان کی عیب جوئی, ان پر بہتان, ان پر تہمت اور ان کی کردار کشی کے لیے استعمال کرنے کا آج کے دور میں میڈیا کو گویا کہ ایسا ذریعہ بنایا ہے جسے فیشن کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے. اور افسوس یہ ہے, ہم مسلمانوں کا مزاج مکھی جیسا ہو چکا ہے. جی ہاں, بڑے غور سے یہ الفاظ سمجھیے اور سنیے. ہمارا مزاج مکھی جیسا ہے کہ جو صاف چیز چھوڑ کر گندی چیز پر بیٹھتی ہے. آج ہم مسلمان بھی یہی کر رہے ہیں کہ بجائے کسی کی اچھائی دیکھنے کے
बजाय किसी का अच्छा काम देखने के, उसका कोई अच्छा अखलाक देखने के, हम उस मक्खी की तरह अच्छी चीज को छोड़कर बुरी चीज को ढूंढते हैं। ये देखते हैं कि इसमें ऐब क्या है, ये देखते हैं इसमें खामी क्या है, ये देखते हैं, ये ढूंढते हैं। देखना एक इंसान को नजर आ जाए, बाकायदा तलाश करके उसकी ऐब जोई करते हैं और बुराई तलाश करते हैं, और फिर इस पर बस नहीं करते, वो बुराई फैलाकर उसको बदनाम करने की भी कोशिश करते हैं। जबकि अल्लाह वालों का मिजाज इसके बिल्कुल बरक्स हुआ करता था। अव्वल तो वो किसी के ऐब को देखते ना थे, और अगर ऐब दिख जाता तो उस ऐब पर पर्दा डालते थे, खुद भी उस ऐब को छुपाते और दूसरों को भी ये तलकीन करते थे कि देखो तुम दूसरों के ऐब छुपाओ, तुम दूसरों की बुराइयां ऐब छुपाओगे, अल्लाह ताला कयामत के दिन तुम्हारे ऐबों पर पर्दा डालेगा। ये बुजुर्गों की अल्लाह वालों की तालीमात हैं। इस एतबार से अगर हम निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह की बात करें, आपके दौर में जलीलुद्दीन जलालुद्दीन खिलजी के बाद जब अलाउद्दीन खिलजी बादशाह बना, तो उसका एक दरबारी वो आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के दरबार में हाजिर था। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उस बादशाह के उस मुकर्रब से ये कहा कि तुम अपने बादशाह को जाकर ये पैगाम दो कि जिस तरह उन्हें लोगों के हाल अहवाल के लोग क्या कर रहे हैं, क्या अच्छाई कर रहे हैं, क्या बुराई कर रहे हैं, अफसरान के जरिए उन तक बात पहुंचती है, तो अपने बादशाह से ये कहा करो कि जरा खुद भी जाकर देखा करे कि रियाया की क्या हालत है, उनकी खबर गिरी करे, उनको जाकर देखे कौन मुसीबत में है, कौन परेशानी में है, और खुद जाकर उन मजलूमों की फरियाद रसी किया करे। और फिर आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उसे ये तलकीन करने के बाद जिस रुमाल से आप वजू के बाद चेहरा साफ किया करते थे वो रुमाल उस मुकर्रब को दिया, और उसे कहा जाकर अपने बादशाह को दे देना, और उसे कहना जब रात को वो सोए तो ये रुमाल अपने चेहरे पर डाल लिया करे। वो बड़े अदब और एहतराम से उसने वो रुमाल लिया, उसे चूमकर आंखों से लगाया और ले गया अपने बादशाह के पास, और बादशाह को जाकर सारी बात बता दी कि अल्लाह के वली महबूब निजामुद्दीन औलिया ने यह तलकीन की है, यह नसीहत की है कि दूसरे लोगों के बताने के अलावा भी खुद भी जाकर लोगों की खबरगिरी किया करो, और फिर ये रुमाल दिया है और कहा है कि जब रात को सोएं तो चेहरे पर डालकर सोएं। रात को जब वो बादशाह सोया और उसने रात को रुमाल डाला सर चेहरे पर, सुबह उठा तो हैरान और परेशान, और उसने उस मुकर्रब को बुलाया और उसने कहा कि ये रुमाल मैं रात को डालकर सोया हूँ, अल्लाह के वली के वजू के बाद जो पानी पूछने का रुमाल है इसकी तासीर ये हुई कि जब रात को सोया तो हिंदुस्तान का एक एक घर मुझे अंदर से दिखाई दे रहा था, हिंदुस्तान का एक एक घर मुझे अंदर से दिखाई दिया, और मुझे ये नजर आ गया कि किस घर में कौन मुजरिम मौजूद है। और बाकायदा आपने निशानदेही की उस बादशाह ने उस मुकर्रब से कि फला फला घर में फला फला मुजरिम है, उसको पकड़वाओ और उसको सजा दो। ये कहता है कि जब मैंने सुबह उठकर हरकारों को बताया तो लोग परेशान हो गए और ये समझने लगे कि बादशाह को तो सोए हुए घरों की हालतें मालूम होने लगी हैं और लोग घबरा गए हैं। और फिर ये शख्स परेशानी के आलम में निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में हाजिर हुआ और सारा किस्सा सुनाया कि हुजूर आपके रुमाल डालकर सोने के बाद बादशाह को हर घर अंदर से दिखाई दिया और उन्होंने मुजरिमों को निशानदेही करके बताया है कि ये मुजरिम है, इसको ये सजा दी जाए। तो आप रहमतुल्लाह ताला अलैह जलाल में आ गए। और देखिए फिर बुजुर्गों का तरीका, आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इरशाद फरमाया, ये मैंने ये रुमाल उसको इसलिए नहीं दिया था कि वो लोगों के ऐब देखे, कि वो लोगों के जुर्म देखे, मैंने तो ये रुमाल उसको इसलिए दिया था कि उसको ये दिखाई दे कि उसकी सल्तनत में कौन मजलूम है, कौन बेकस है, कौन बेसहारा है, और वो जाकर उस मजलूम की और उस बेकस की जाकर मदद करे। मैंने उसको ऐब देखने के लिए नहीं, मजलूम देखने के लिए उसको ये रुमाल दिया था। और फिर आपने उस शख्स से कहा फौरन जाओ और उनको कहो जो कुछ देखा है किसी को ना बताए, बल्कि अपने सल्तनत के अंदर जो गरीब मिस्कीन यतीम बेसहारा लोग हैं उनकी फरियाद रसी करे। और फिर आप रहमतुल्लाह ताला ने ये बात कहने के बाद आपकी आंखों से आंसू आ गए और रोते हुए कहने लगे कि ये मेरे रब की शान है कि जो अपने बंदों को वजू के बाद जिस रुमाल से वो वजू का पानी साफ करते हैं अल्लाह ताला उस रुमाल की बरकत से लोगों को ऐब दिखा देता है, लेकिन उन अल्लाह वालों की शान ये होती है कि वो लोगों के ऐब पर पर्दे भी डालते हैं और अल्लाह ताला भी अपने बंदों के ऐब छुपाता है कि वो सत्तार और बड़ा ही ऐसा पर्दापोश है कि वो अपने बंदों की खामियां भी छुपाए रखता है और बंदों को मोहलत अता फरमाता है। और फिर आप रहमतुल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि अफसोस अल्लाह वाले भी और अल्लाह खुद भी लोगों के तो ऐब छुपाए, लेकिन लोग ये हरकत करते हैं कि वो लोगों के ऐब निकालने की कोशिश करते हैं, जिस पर अल्लाह वाले और अल्लाह पर्दा डालता है और लोग उन ऐबों को निकालने की कोशिश करते हैं। इस वाकये से हमें सबक सीखने को मिलता है कि अव्वल तो देखिए अल्लाह के वली के रुमाल में ये तासीर थी कि जिस शख्स ने चेहरे पर रुमाल डाला उसे हर शख्स की हालत दिखाई दे गई,
تو جس اللہ والے کے رومال کا یہ عالم ہے اس اللہ والے کے اپنے علم کا کیا عالم ہوگا, اس کے اپنے علم کی شان کیا ہوگی. اس لیے امام اعظم رحمۃ اللہ تعالی کے بارے میں آتا ہے کہ جب آپ کسی کو وضو کرتے ہوئے دیکھتے, ابھی سے پاک کا مفہوم ہے کہ جب بندہ وضو کرتا ہے تو وضو کرتے ہوئے جہاں جہاں پانی پھرتا ہے, پانی لگتا ہے اور اس کے قطرے ٹپکتے ہیں تو اس حصے کے گناہ دھل کر نکل جاتے ہیں. اور امام اعظم فرماتے ہیں اللہ نے مجھے یہ شان عطا فرمائی تھی کہ جب میں کسی کو وضو کرتے ہوئے دیکھتا تھا تو اس کے ان پانی کے قطروں سے مجھے وہ گناہ دکھائی دیا کرتے تھے وہ جو گناہ کرتا تھا, اور پھر میں اس شخص سے کہتا تھا اے بندے تو اپنے ماں باپ کی نافرمانی سے توبہ کر لے, اے بندے تو بدکاری سے توبہ کر لے, اے بندے تو جھوٹ سے توبہ کر لے, اے بندے تو اس گناہ سے توبہ کر لے. پھر آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے دعا کی کہ یا اللہ مجھے لوگوں کے یہ عیب دکھتے ہیں, یا اللہ مجھ سے یہ طاقت دور کر دے. پھر فرماتے ہیں میری دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے مجھ سے یہ طاقت دور کر دی اور مجھے لوگوں کے عیب دکھنا بند ہو گئے. جن کو عیب دکھائی دیں وہ یہ دعا کریں کہ یا اللہ مجھے عیب نہ دکھیں, اور ہم جنہیں کچھ دکھائی بھی نہ دے اور ہم ڈھونڈ ڈھونڈ کر نکالنے کی کوشش کریں. کتنے افسوس کی بات ہے, کتنی بری بات ہے. اس واقعے سے ہمیں یہ بھی سیکھنے کو ملتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور اللہ, تم مومن اللہ والے کی فراست سے ڈرنا کہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے, وہ تمہارے عیب دیکھتا ہے لیکن پھر بھی وہ تمہارے عیبوں پر پردہ ڈالتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بیان کرنے کے بعد ارشاد فرمایا ان فی ذلک لآیات للمتوسمین, بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو لوگ بڑی زیادہ نگاہ رکھنے والے ہیں. اور پھر ان تمام باتوں سے, واقعات سے, روایتوں سے, آیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے رسول اللہ تعالی نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ولا تجسسوا, جاسوسی میں مت پڑو, عیب جوئی کی تلاش میں مت رہو. اس سے ہمیں درس ملتا ہے کہ لوگوں دوسروں کے عیبوں کی فکر نہ کرو, اپنے اندر کے عیب تلاش کرو. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بڑا خوش نصیب ہے وہ شخص, خوشخبری اس شخص کے لیے کہ جسے اس کے اپنے عیب لوگوں کے عیب سے غافل کر دے, کہ وہ اپنے عیب ڈھونڈنے میں اتنا مشغول ہو جائے اسے دوسروں کے عیب نہ دکھائی دیں. اب اس سارے تناظر میں ہم اپنی حالت پر غور کریں, ہم تو اپنے عیب بھول جاتے ہیں, ہمیں تو اپنے سے زیادہ دوسروں کی فکر ہوتی ہے, یہ کیا کر رہا ہے, یہ کیا کما رہا ہے, یہ کیا کھا رہا ہے, یہ کہاں جا رہا ہے, یہ کس سے مل رہا ہے, کس سے کیا بات کر رہا ہے, کیوں کر رہا ہے. افسوس ہے کہ ہم اگر اپنے عیبوں کو دیکھیں اور جو عیب ہم جانتے ہیں خود کو ہم سے زیادہ کوئی نہیں جانتا, یا ہمارا رب جانتا ہے, اگر وہ عیب جو ہم اپنے جانتے ہیں ان کو دیکھیں تو ہمیں اپنے آپ سے شرم آئے, اور اگر قیامت کے دن وہ عیب ظاہر ہوں گے تو ذرا سوچئے کہ کتنی شرم ساری کی بات ہوگی. اس کے باوجود بندہ اپنی ان برائیوں کو بھول جاتا ہے, ان برائیوں کو چھوڑ کر جو اپنے اندر ہیں, اور وہی برائیاں دوسروں کے اندر ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے. تو اللہ کے اس ولی کے اس واقعے سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہم عیب جوئی کی عادت چھوڑ دیں, دوسروں کے عیب نہ ڈھونڈیں, عیب دکھ جائے تو اس پر بھی پردہ ڈالیں. حدیث تو ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ کسی کا عیب دیکھو تو اس کو چھپاؤ, مسلمان کی پردہ پوشی کرو, اس کے عیب کو چھپانے کی کوشش کرو. اور ہم دیکھتے ہیں, ڈھونڈتے ہیں, ڈھونڈنے کے بعد دوسروں کو بتاتے ہیں, اس لیے بتاتے ہیں تاکہ یہ ذلیل ہو. اور یاد رکھیے جو کسی مسلمان کی ذلت چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بھی دوسروں کی نظروں کے اندر رسوا فرما دیتا ہے. آج کے اس بیان سے یہ درس لے کر جائیے کہ ہم نے کسی کے عیب اول تو خود نہیں ڈھونڈنے, اور ہمیں کچھ دکھ بھی جائے تو اسے چھپانے کی کوشش کریں جب تک شریعت اجازت نہ دے, جب تک ہم پر شریعت لازم نہ کرے کہ ہاں یہ اب کسی کو بتانا ضروری ہے. کہیں اجازت دی بھی ہے, جیسے کوئی شخص اپنی بیٹی کا رشتہ کہیں کرنا چاہتا ہے اور جس شخص سے وہ رشتہ کر رہا ہے اس کے بارے میں کسی کو پتا ہے کہ یہ شخص اچھا نہیں ہے, تو وہ اس بیٹی کے باپ کو بتا سکتا ہے کہ اس میں یہ عیب ہے, تاکہ وہ اس کو اس کے نقصان سے بچا سکے, اس کی اس برائی سے بچا سکے اس کی بیٹی کو. تو اس طور پر تو شریعت نے اجازت دی ہے. کوئی ملازم اپنے مالک کے مال میں ڈنڈی مار رہا ہے تو اس ملازم کا عیب تو بتا سکتے ہیں, لیکن جہاں ضرورت نہیں وہاں ہمیں عیب چھپانا چاہیے. دوسرے نمبر پر دوسرا درس اللہ کے اس ولی کی زندگی سے ہمیں یہ ملتا ہے, مسلمان کو حرام سے ایسے بچنا چاہیے جیسے زہر سے انسان خود کو بچاتا ہے. اور یاد رکھیے حرام میں بے برکتی ہے, نقصان ہے, کوئی فائدہ نہیں ہے. حرام کو خرچ بھی کریں گے تو بجائے ثواب کے گناہ ملے گا, جبکہ حلال میں اللہ نے برکت بھی رکھی ہے, حلال میں فائدہ بھی ہے, حلال میں اللہ رب العالمین نے سکون رکھا ہے, اور حلال کسی جگہ خرچ بھی کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس پر ثواب بھی عطا فرماتا ہے. خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جب اپنے مرشد سے مل کر واپس جانے لگے تو راستے میں شدت کی پیاس, گرم تیز ہوا, اور اس شدت کی پیاس کہ ایسا لگتا تھا کہ روح نکل جائے گی, کہ راستے میں ایک شخص سے ملاقات ہوئی اور اس سے پانی کا پوچھا تو اس شخص سے کہا کہ وہ برتن رکھا ہے لیکن اس میں شراب ہے, وہ آپ پی کر اپنی جان بچا سکتے ہیں. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا میں یہ حرام نہیں پیوں گا, اس حرام کو میں ہاتھ لگانے والا نہیں. کیوں؟ کیونکہ میں اپنے مرشد سے یہ بیعت کر کے آیا ہوں کہ میں شریعت کا خلاف نہیں کروں گا, جان جاتی ہے تو جائے لیکن میں حرام کی طرف ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا. یہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے درس دیا, اور پھر اللہ تعالیٰ نے حرام سے بچنے کی برکت سے کچھ ہی فاصلے پر آپ کو پانی مل گیا, پانی کا انتظام ہو گیا, اور آپ نے پانی نوش کیا اور آپ کی جان میں جان آئی. پھر آپ نے درس دیا اور آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لوگوں جب تک تم حرام سے بچتے رہو گے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے حلال کے راستے آسان فرما دے گا.
लेकिन तुम हराम की तरफ जाओगे अपना नुकसान भी करोगे और अपने नामा आमाल में वो गुनाह भी पाओगे जो हमेशा बाकी रहेगा और उसका आजाद फिर आखिरत में भी भुगतोगे। आज देखिए मुसलमान की क्या हालत है, माल बटोरने का उसे कोई मौका मिले फिर देखता नहीं है कि हलाल है या हराम, फौरन उसे लेने की कोशिश करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरफ इशारा फरमाया है, आपने फरमाया एक वक्त आएगा, याती ज़मानुन अला नास, लोगों पर एक ऐसा वक्त आएगा, ला युबालिल मरउ मा अखज़ा मिन्हु मिनल हलाली अम मिनल हराम, कि बंदा इस बात की परवाह नहीं करेगा कि ये जो ले रहा है ये हराम है या हलाल है। और यही हो रहा है आज, बस वो देखता है, बस वो कहता है झूठ बोलूं, सूद लूं, रिश्वत लेनी पड़े, धोखा दूं, झूठी कस्में खाऊं, बदनियती करूं, मिलावट करूं, इससे परवाह नहीं, बस बोलता है माल आना चाहिए, बस माल की उसको फिक्र है, फिर ये नहीं देखता कि वो हलाल तरीके से आ रहा है या हराम तरीके से। याद रखिए उलमा लिखते हैं, किसी अकलमंद ने लिखा कि लोग कितने बेअकल हो गए हैं, जिस चीज से डॉक्टर परहेज में बताता है, तबीब बताता है कि इससे बचना, उससे तो लोग बचने की कोशिश करते हैं, और अल्लाह ने जिससे बचने का हुक्म दिया है लोग उससे बचने की कोशिश नहीं करते। कैसे बेअकल हो गए हैं, कैसे लोगों की हिम्मत मारी गई है कि जिससे अल्लाह ने बचने का हुक्म दिया है उससे नहीं बचते, और जिससे कोई तबीब बचने का कह दे अपनी जान की फिक्र है अपने ईमान की फिक्र नहीं है। लोगों अपने ईमान की फिक्र करो और हराम से खुद को बचाओ, फिर वो हराम चाहे सूद की सूरत में है, ऐसे लोग हैं जो बचते हैं सूद से, जिनके पास सूद आता है ऐसे लोग भी हैं कि वो सूद को बाकायदा आते हुए रोक कर उसे किसी गरीब को देकर अपनी जान छुड़ाते हैं, सूद से खुद को बचाते हैं। लेकिन जिसका ईमान कमजोर हो वो कहता है आता है तो आए, ऐसे लोग भी हैं कि जो सूद जान बूझ कर लेते हैं देते हैं, सूद से खुद अपनी औलाद को पालते हैं, उनके पेट में हराम भरते हैं, रिश्वत लेते हैं, पता है कि ये नाजायज है, झूठ बोलकर ले रहा है फिर भी लेते हैं, तो दोनों तरह के लोग हैं। फिर उस वक्त बात आ जाती है ईमान की, किसका ईमान कितना मजबूत है, जिसके ईमान में थोड़ी भी मजबूती होती है वो हराम से बच जाता है, और जिसका ईमान कमजोर निचले दर्जे से भी नीचे आ चुका हो तो फिर वो नहीं देखता कि हराम है, फिर बोलता है बस आने दो। और मुसलमान की ये शान नहीं, मुसलमान को चाहिए हराम से खुद भी बचे, अपनी औलाद अपने आल औलाद को भी बचाए। आपकी सीरत से हमें ये दर्स मिलता है। और फिर इस महीने यानी माह रबीउल आखिर रबीउस सानी 6 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक गज़वा हुआ, गज़वा ज़ी क़रद, उसके मुताल्लिक़ आता है कि कबीला ग़तफ़ान का एक शख्स था उयैना बिन हिस्न, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा से कुछ फासले पर कुछ ऊँटनियाँ जो दूध दिया करती थी वो वहाँ रखवा रखी थी कि उनका दूध आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया जाता और वो दूध आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुरामा में तकसीम किया करते थे। तो ये शख्स कबीला ग़तफ़ान का इसकी उस ऊँटनियों पर नजर पड़ी, उसने अपने कबीले के कुछ लोगों को लेकर और रातों रात जो ऊँटनियों का जो चरवाहा था मुहाफिज था उसको भी शहीद कर दिया और वो ऊँटनियाँ साथ लेकर निकल गया। फजर की नमाज से कबल हजरत सलमा बिन अकवा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब इनको खबर हुई शहीद किए जा चुके हैं और ऊँटनियाँ लेकर कोई शख्स चला गया है, तो आप रहमतुल्लाहि तआला ने उसके पीछे पड़े और आपने ये आवाजें लगाई या सबाहा, उस वक्त खतरे का अलार्म ये था कि ये आवाज चीख चीख कर लोगों को बताया जाता था कि खतरा है। और यूं जब ये खबर आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम हज़रत रबाह के जरिए रसूलुल्लाह तक पहुंचाई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनियों को कोई शख्स ले गया और उनका चरवाहा शहीद कर दिया गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक लश्कर को लेकर निकले, लेकिन उससे पहले हज़रत सलमा बिन अकवा बगैर किसी अंजाम की परवाह किए उन लोगों के पीछे भागे और इतने तेज दौड़ते थे कि ऐसा लगता था कि घोड़ा दौड़ रहा है, इतनी तेज रफ्तार से दौड़ते हुए चंद ही लम्हों में आपने उनको पा लिया और इतने जबरदस्त तीर अंदाज थे कि तीर मार मार कर उन लोगों को इस बात पर मजबूर कर दिया कि जितनी उठनियां वो लेकर भाग रहे थे सब छोड़ गए, सारी उठनियां छोड़ी और फिर भी आपने ताकत जारी रखा, हत्ता कि जो किसी दरख्त की ओट से आपको मारने की कोशिश करता आप उसको भी मार डालते, जो किसी पहाड़ी के पीछे छुपकर पनाह लेता आप उसे भी पहाड़ पर चढ़कर उसको मार डालते। ये आपने बहादुरी दिखाई, किताबों में लिखा है कि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जब उनको मार डाला सबको भगा डाला, हत्ता कि उन्होंने तेज भागने के लिए अपने बोझ को हल्का करने के लिए कि वो हल्का बोझ करें और तेज भाग सके उन्होंने अपनी जिरहें छोड़ दी, बहुत सा माल छोड़ दिया, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो लश्कर आ रहा था उनमें से हजरत सैयद अखरम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, अखरम असदी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो आप तक पहुंचे, आप रहमतुल्लाहि तआला ने आप रज़ियल्लाहु तआला ने इरशाद फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आने दो, उन्होंने क्या फरमाया, उन्होंने कहा अकवा क्या तुम्हारा आखिरत पर ईमान नहीं है, क्या तुम नहीं जानते कि जन्नत हक है, अगर तुम ये सब करते जानते हो तो फिर मुझे मेरी शहादत से ना रोको, मुझे लड़ने दो। किताबों में लिखा है कि इसी ग़ज़वा इसी क़रद के अंदर एक ही सहाबी शहीद हुए और वो यही हजरत अकरम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे, ये शहीद हो गए तो आप हजरत सलमा बिन अकवा ने इनके कातिल को भी मार डाला, हत्ता के वो सब भाग गए और वो ऊँटनियाँ वापस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पहुंच गए तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कैसा मेरा ये गुलाम है कि जिसने अपने अंजाम की परवाह किए बगैर अपनी मौत की परवाह किए बगैर उन दुश्मनाने इस्लाम को मार डाला भगाया, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हमारा बेहतरीन घुड़सवार अबू कतादा है और हमारा प्यादा पैदल दौड़ने वाला बेहतरीन शख्स ये अकवा है इब्ने अकवा है, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपने साथ ऊँटनी पर बिठाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दुगना हिस्सा गनीमत से अता फरमाया घुड़सवारी का भी और प्यादा भी, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
इस सहाबी के बारे में जब ये बातें बयान कर दी, किताबों में लिखा है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाया, हजरत अकबा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि वो सहाबी जो शहीद हुए वो कहते हैं कि मैंने अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला को ख्वाब सुनाया था। मैंने ख्वाब देखा कि मैं आसमान की तरफ चल रहा हूँ, पहले आसमान का दरवाजा खुला, दूसरे का खुला, कहते हैं सातों आसमानों का दरवाजा खुला, हत्ता की सिदरतुल मुंतहा पर पहुंचा और फिर मुझे आवाज आई हाजा मंजिलों का, ये तुम्हारा मकाम है। ये ख्वाब हजरत अबू बकर सिद्दीक को सुनाया तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि ए अहरम मुबारक हो, अल्लाह तआला ने तुम्हें शहादत ये कबूल फरमा लिया है। तो उन्हें एक रात पहले ही शहादत की गोया कि बशारत मिल चुकी थी ख्वाब के जरिए। तो ये है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जो ना शहादत से डरते हैं, और ये है वो सहाबा जो अपनी मौत से भी नहीं डरते, बस ये देखते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और आपका दिया हुआ मकाम व मर्तबा के सिवाय खुदा के दिल के अंदर और किसी का खौफ ना हो। और यही हमें दर्स मिलता है कि हमारे अंदर खुदा के सिवा किसी का डर ना हो। आज देखिए ये उस दौर की ये यादें, आज हमास जो फलस्तीन के मुजाहिदीन हैं वो ये यादें ताज़ा कर रहे हैं, वो अपने अंजाम की परवाह किए बगैर उन इसराइलियों से लड़ चुके हैं, टकरा चुके हैं, और अपने अंजाम की परवाह किए बगैर बस वो मुसलमानों की हिमायत और मस्जिद अक्सा की हिफाजत के लिए वो लड़े जा रहे हैं। अब तक आप देखिए एक महीना होने वाला है उस लड़ाई को, 9,000 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं, 20,000 से ज्यादा जख्मी हैं और 1,00,000 से ज्यादा अफराद बेघर हैं। लेकिन आज के मुसलमान को आप देखिए कहां से पता है कि मुसलमानों के साथ फलस्तीन में ये हो रहा है? आप मुसलमान को ये पता होगा कि मेरे घर में क्या हो रहा है, ये पता होगा कि आज खेल के मैदान में क्या हो रहा है, उसको ये पता होगा कि कौन सी फिल्म आ रही है, उसको ये पता होगा, शहीदीन को ये पता होगा घरों के अंदर कौन सा ड्रामा आ जाएगा, किस वक्त आएगा, ये पता नहीं है कि मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है। अफसोस की बात है, मुसलमानों को चाहिए कि अपने हाल की खबर करें। और जब मुसलमान दुनिया की मोहब्बत में, दुनिया की मोहब्बत एक ऐसी बीमारी है कि जब बंदा इसमें पड़ता है और अपनी आखिरत को, अपनी मौत को भूल जाता है, दुनिया की मोहब्बत को दिल में बसाता है, तो फिर बुजदिली के साथ साथ वो ऐसे बेशुमार गुनाहों की दलदल में धंसता है कि फिर उसे निकल नहीं पाता। जबकि इसके बरस जो मुसलमान अच्छे ईमान वाला हो तो फिर वो अपनी आखिरत की फिक्र करता है, जिस तरह उन सहाबा ने की, जिस तरह आज का ये मुसलमान फलस्तीन में लड़ते हुए कर रहा है। इसलिए किसी ने खूब कहा, बिना कर दंद खुश रस्में बखोनो खाक गलती दन, कि वो बड़े मुसलमान खुश नसीब थे कि जिन्होंने खोनो खाक के अंदर लथपथ होने की रस्म ईजाद की है, बड़े खुश नसीब थे वो मुसलमान। खुदा रहमत को नंद की आशिकाने पाक तीन अतरा, अल्लाह ताला इन पाक मट्टी वाले, पाक फितरत वाले मुसलमानों पर अल्लाह की रहमतें नाज़िल फरमाए, ऐसे मुसलमानों पर अल्लाह की रहमतें हों। हमें भी चाहिए कि हम भी अपनी अपनी एक वो हैसियत, अपनी वो अंदर का वो जमीर जगाने की कोशिश करें कि जिससे हम भी पाक तीनत कहलाएं, कि हम हमारा जमीर भी हमें झंझोड़े कि हमें किस तरह मुसलमानों के लिए फिक्र करनी है, कम से कम उनके लिए दुआ तो करें। दुआ तब करेंगे जब नमाज पढ़ेंगे, इसलिए कि हमें फिक्र होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमानों के दुश्मन एक वक्त आएगा तुम्हारे खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ जमा हो जाएंगे और एक दूसरे को यूं बुलाएंगे जैसे खाने के प्याले पर जमा किया जाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूलुल्लाह क्या हमारी तादाद कम होगी? आपने फरमाया तादाद कम नहीं होगी, तादाद तो तुम्हारी बहुत होगी लेकिन तुम्हारा रोब खत्म हो जाएगा, तुम ऐसे समंदर के झाग की तरह होगे कि उसके अंदर होगा कुछ नहीं, बस वो घुस फुस की तरह, बिल्कुल बेकार झाग की तरह तुम्हारी हालत होगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम्हारे अंदर कमजोरी पैदा कर दी जाएगी। सहाबा ने पूछा या रसूलुल्लाह वो कमजोरी क्या होगी? आपने फरमाया हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, वो कमजोरी ये होगी कि तुम दुनिया की मोहब्बत में पड़ जाओगे और मौत को नापसंद करने लगोगे, मौत से भागोगे। याद रखिए अपने अंदर मुसलमान वाला जज्बा पैदा कीजिए। इसलिए डॉक्टर इकबाल ने खूब रख लिखा है, मुसलमान को चाहिए ये चाहिए कि अजाइम को सीनों में बेदार कर दे निगाह मुसलमान को, या अल्लाह तलवार कर दे। काश कि हमारे अंदर ऐसी फितरत पैदा हो जाए, ऐसी फितरत जाग जाए कि जो हमारी असल फितरत है, अल्लाह ने हमें हमारे अंदर बहादुरी रखी है, हमारी माओ ने हमें बहादुरी का दूध पिलाया है, हमारी माओ ने हमें अल्लाह के दीन की वो लोरियां सुनाई हैं कि जो हमारे अंदर अल्लाह की और उसके रसूल की मोहब्बत पैदा करती है। ये तमाम बातें आज के दर से सीख कर जाइए कि हराम से बचिए, मुसलमानों की ऐब जोई से बचिए, दुनिया की मोहब्बत से बचिए और अपने अंदर मुसलमानों की हिमायत पैदा करने की कोशिश कीजिए। अल्लाह पाक हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।